एक घने जंगल में चूहों का झुंड रहता था। वहीं पास में एक बिल्ली भी रहती थी, जो चूहों को पकड़कर खा जाती थी। चूहे हमेशा बिल्ली से डरते रहते थे। एक दिन जंगल में शेर के शिकारी ने जाल बिछाया और बिल्ली उस जाल में फंस गई। बिल्ली ने बहुत कोशिश की, लेकिन जाल से बाहर नहीं निकल पाई। वह डर से कांप रही थी, क्योंकि उसे पता था कि शिकारी उसे पकड़ लेंगे। चूहों ने यह देखा और सोचा कि अगर बिल्ली पकड़ी गई तो शिकारी जंगल में और जाल बिछाएंगे, जिससे वे भी खतरे में पड़ सकते हैं। चूहों ने मिलकर बिल्ली के पास जाकर उसके जाल को अपने नुकीले दांतों से काट दिया। बिल्ली आजाद हो गई और उसने वादा किया कि अब वह कभी चूहों को नुकसान नहीं पहुंचाएगी।